फ्रेंड्स, मौसम चेंज हुआ है और इसी के साथ में गले में खराश हो रही है, खांसी आ रही है। इस सब से हमारा दिमाग कहीं से कहीं सोचने लगता है कि पता नहीं मुझे क्या हुआ है, ये कौन सा वायरस है। तो घबराइए बिल्कुल नहीं। अगर आपको हल्की सी खांसी है या गले खराब हैं तो मैं यहाँ पर आपको ये काढ़ा बनाकर बता रही हूँ। इसके लिए मैंने लिया है 1 इंच अदरक का टुकड़ा, आधा छोटा चम्मच नमक, 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच अजवाइन, 8 से 10 पत्ते तुलसी के, इन्हें बिल्कुल बारीक तोड़ लें। और ये जो अदरक है इसे मैंने कद्दूकस कर लिया है और हम इसमें गुड़ डालेंगे। गुड़ हम सिर्फ इसमें स्वाद के लिए डालेंगे। एक बर्तन के अंदर 2 गिलास पानी डालेंगे। पानी को मैंने गैस पर रख दिया है हाई फ्लेम पर उबलने के लिए। अब उसके अंदर ये सारी चीज़ें डाल लेते हैं। पानी को ढक देते हैं ताकि इसमें जल्दी से उबाल आ जाए। पानी में उबाल आ चुकी है तो अब गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और लो फ्लेम पर इसे हम 5 से 7-8 मिनट तक उबलने देंगे। अगर किसी को बीपी की प्रॉब्लम है तो नमक की मात्रा और कम कर सकते हैं। अभी मार्च का महीना है और इंदौर में 8 दिन से बारिश हो रही है। 4 दिन से मेरे गले ख़राब थे तो मैंने अभी 2 दिन से ये काढ़ा पिया है और मुझे काफ़ी आराम है। इसलिए मैंने सोचा कि मुझे आपके साथ भी इसे शेयर करना चाहिए। काढ़ा उबलते हुए मुझे 7 से 8 मिनट हो गए हैं तो अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर देती हूँ। इसे गरम गरम ही मैं इस तरह से छन्नी से छान कर थर्मस में डाल लूँगी। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पीना है। इस तरह से गरम गरम किसी भी ग्लास में या कप में निकालें और आपको आधा कप दिन में 4 बार पीना है। अगर आपके पास थर्मस ना हो तो आप इसे तपेली के अंदर ही रहने दीजिए और जब भी पीना हो हल्का सा गुनगुना कर लीजिए और छान कर पी सकते हैं। रोज़ नया बनाइए और नया पीजिए। अगर ये बच जाता है तो इसे अगले दिन यूज़ नहीं करना है। अगर आपको तकलीफ़ ज़्यादा हो रही हो, गले में दर्द ज़्यादा हो रहा हो या ज़्यादा खांसी आ रही हो तो फिर घरेलू उपचार की जगह आपको डॉक्टर को दिखाना बहुत ज़रूरी है। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। आपका जीवन बहुत अमूल्य है, इसका ध्यान रखिए।